ये रहा चंद्रमृत रस, इसकी लेंगे हम 2 गोली बस। और 2 ग्राम लेंगे ताली सादी चूर्ण, नहीं इसमें नाम नहीं है, बस ठोस गरम। ये दोनों गोली इसमें पीस के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डायबिटीज का पेशेंट नहीं है तो इसमें डाल देंगे शहद, ठोस कर दो। ये है इसका रॉ मटेरियल, इसको करना अच्छे से मिक्स और चाट के खा लेना है, खांसी सही हो जाएगी एकदम।